कैसे आप सभी लोग, वेलकम बैक टू दी न्यू व्लॉग। तो गाइस ये हमारा फर्स्ट व्लॉग है और इस व्लॉग में हम थोड़ा मजा करने जा रहे हैं। और गाइस तो मेरा नाम है उज़ैर बाजारी, तो मेरे साथ कुछ टीममेट है और आज यहाँ व्लॉग है। टाइटल आपने देख लिया होगा थंबनेल वाले। तो आज हम बनाने जा रहे हैं छोटा सा घर। तो इसके पार्ट 2 होंगे। तो पहला पार्ट अभी ये है। तो अभी हम अपने टीममेट से मिलाने जा रहे हैं, इंट्रोड्यूस कराने जा रहे हैं। इस काम अभी शुरू होने जा रहा है और ये दो हमारे बंदे और आ गए, ये कल चले गए थे बाहर। तो अभी ये काम होने जा रहा है, आस्ते आस्ते आपको सारा दिखाएंगे। तो अभी ये हम सील रहे हैं सारा, देखो सील आगे से। तो हम थोड़ा रास्ता जुगाड़ी वाला काम करेंगे, जो घर पे चीजें पड़ी थे उससे हम बनाएंगे गली। हो गया एक हो गया, ये इसका भी हो गया। तो गाइस आज आपको काम दिखाएंगे। तो गाइस ये हमारी टेबल बनाएंगे। ये देखो भाई, हमने जुगाड़ी पाकिस्तान वाला काम करा है, जो गली के ऊपर। और ये हम लगाएंगे और लगाना भी दिखाएंगे कैसे लगाते हैं। ये लगाते हैं फोल्डेबल जो होते हैं ना, ये फोल्डेबल बंद भी कर सकते हैं, ओपन भी कर सकते हैं। ऐसे टेक्नोलॉजी जब हम बना देंगे। गाइस अभी हमने आधे से ज्यादा काम कर दिया है, तो अभी हम रेस्ट थोड़ा सा कर रहे हैं। इसके हाथ में थोड़ा बोले तो मजदूरी खत्म कर दी हमने। हाँ, तो 2 मिनट के बाद मजदूरी खत्म कर दी है। 2 मिनट के बाद हम काम स्टार्ट करेंगे और आपको दिखा देंगे पीछे बन जाएगी फिर आगे का काम। दोस्तों इस टाइम हमारे पास होगा टेक्नोलॉजी का सामान। गाइस हमने जुगाड़ कर लिया है, हमको काम नहीं रोकने का। तो एक कोका यहाँ पे लगा दिए, एक कोका यहाँ पे लग गया है और इस सारे को हमने धुआ भी है। भाई हमारा भाई बहुत ही और मजदूरी एक यहाँ पे लग गया है, एक वहाँ पे लग गया है। भाई यहाँ पे लगते रहे। आपको एक चीज दिखाता हूँ, ये देखो। अरे अबे हमने इतनी मजदूरी की, आप सोच ही ना सकते भाई। ये भाई बहुत बड़ी भाई इसने ज्यादा मजदूरी की। इसने सिवाय एक चीज को पता नहीं कैसे हमने काटा है, एक चीज को धुआ है सारा। तो भाई ये पता, ये आप जानते हो कि ये पावर बैंक है, मेरे जेब में पड़ा था। कोई ऐसा तो नहीं। ये देखो दोस्तों, ये नहीं हमारी बन चुकी है। तो पर हम गाइस थोड़ी सी और कल आपको दिखाएंगे, मॉडिफाई थोड़ा सा करके भाई, कल आपको दिखाएंगे। भाई हमारा अभी बहुत मेहनत लगी है। सुबह से रात होगी, भले आप यहाँ पे मौसम देखिए, पूरी रात हो चुकी है, सुनसान हो चुका है। भाई वो जो है ना रिपेयर किट मारते ना फ्री फायर में, अभी हम इसको ऐसे ही रिपेयर किट मारेंगे जैसे ये रिपेयर हो जाएगा ना, तभी फिर आपको दिखाएंगे ओरिजिनल तरीके से। गाइस इसको फ्री फायर की पड़ी हुई है। तो भाई फ्री फायर प्लेयर है ना। फ्री फायर चलो भाई कल आपको दिखाएंगे। पर हमारी गाइस हमने सारा काम कर लिया, बहुत मेहनत लगी। ये देखो गाइस, ये सारा काम हमने कर दिया है। गाइस अभी हम आपको बाहर का भी व्यू दिखाएंगे। उधर हाँ, guys, दिखाएं। तो दिखाते हैं।